ये छोटा सा पतला कुत्ता सामने खड़े अपने से 100 गुना बड़े दानव जैसे कुत्ते पर भौंकता जा रहा था। लोग हंस रहे थे कि छोटा वाला कितना बहादुर है, बड़ा वाला तो डरपोक निकला। लेकिन जैसे ही उसके मालिक ने कांच का दरवाजा खोला और इसके बाद जो हुआ वो देखकर आप हैरान रह जाएंगे। लेकिन उससे पहले अगर मेरा कैट क्यूट है तो लाइक और सब्सक्राइब करो। और इस बेचारे बिल्ली को देखो, वो ठंड में कांप रहा है और ऊपर से भूखा भी है और कोई मदद नहीं करता क्योंकि सब इग्नोर कर देते हैं। अगर आपके अंदर इंसानियत है तो लाइक सब्सक्राइब करके कमेंट में एक दिल जरूर छोड़ना। यकीन मानिए लाखों फरिश्ते आपके परिवार के लिए दुआ करेंगी। और इस वीडियो को शेयर करो ताकि ये कैट बच सके।